Welcome to this video of Dr. Anita Kothari. In previous video, we have discussed the orgel diagrams for octahedral complexes where of different configurations such as D1, D9, D6 and D4. Okay. Now in this video, we will see the orgel diagram of tetrahedral complexes of various configurations D1, D9, D6 and D4. Right. So first we start with the orgel diagram of tetrahedral D1 configuration, right? We know that orgel diagrams are plotted in between energy in centimeter inverse versus dq, that is the field strength, also in centimeter inverse in this way, okay? Now, since the configuration is D1, so we put one electron here. We have to calculate the spectroscopic ground state for D1 configuration. We know that here the value of L is 2, right? So the corresponding term is, we know that if L is 1, 2, 3 in this way, then the terms are S, P, D, F, okay? So since L is 2 here, so the term D is for D1 system. Since there is only one unpaired electron, अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक है, तो हम ये कहेंगे कि उसकी multiplicity, यानी कि उसकी बहुलकता हो गई, unpaired electron plus one, that is 1 plus 1, right? So the multiplicity is 2. So the spectroscopic ground state for the D1 system is 2D, okay? तो हम यहाँ पर लिख देते हैं हमारे orgel diagram में यहाँ पर 2D is the spectroscopic ground state of D1 system, right? Now this D get splitted according to Mulliken symbols. We know that the Mulliken symbol for D term is T2 and E, okay? You know that here I have omitted the subscript G, है ना? जब हम octahedral लेते हैं तब आप देखिएगा हमने लिखा था T2G और EG, right? लेकिन जब हम tetrahedral लेंगे तो हम जी वर्ड नहीं लगा करके हम लिखेंगे T2 प्लस ई, क्योंकि टेट्राहेड्रल में सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट नहीं है, इसलिए हम जी रेड वर्ड नहीं लगा रहे. ओके, नाउ जो ये दीज टर्म्स आर नोन एज द मुलिकन सिंबल्स, ये मैं आपको बता चुकी हूँ पहले वीडियो में. दीज आर द मुलिकन सिंबल्स फॉर डी टर्म. ओके, नाउ नाउ स्प्लिट अप दीज दिस 2D term. Okay, you see that in case of tetrahedral complexes, if we see the splitting pattern in case of CFT, so what happens, you know that E orbitals are of lower energy and T2 orbitals are of higher energy, right? Here we use the term in capital letters, so the easy way to learn it, write capital E and capital T2. Okay, so this term get splitted accordingly, that means T2 is of higher energy and E is of lower energy, right? Since these terms are originated by 2D, so the multiplicity will be similar to that of 2D, means 2. Got it? Yani main fir se repeat karti hu ki jo isme hum D1 tetrahedral ke liye jo orgel diagram bana rahe hain, iska hum spectroscopic ground state nikale तो वो 2D आएगी. क्यों? क्योंकि इसके L की वैल्यू 2 है. अगर L की वैल्यू 2 है तो करस्पॉन्डिंग टर्म D है. L अनपेड इलेक्ट्रॉन 1 है, और जब अनपेड इलेक्ट्रॉन 1 है तो हमें पता है अनपेड इलेक्ट्रॉन प्लस 1 यानी कि 2 इसकी मल्टीप्लिसिटी है, तो ये इसकी स्पेक्ट्रोस्कोपिक ग्राउंड स्टेट है. और यहाँ पर हम ये कहेंगे कि DQ 0 है, यानी दिस इज द स्टेट ऑफ फ्री मेटल आयन, स्वतंत्र धातु आयन की स्थिति है. ओके, अब क्या हुआ कि आप यहाँ देखिए कि ये मुलिकन सिंबल के अकॉर्डिंग स्प्लिट अप हो गई T2 और E के अंदर. हमने G सबस्क्रिप्ट नहीं लगाया यहाँ पर, पहली बात. दूसरी बात ये कि T2 टर्म इज ऑफ हायर एनर्जी और E जो है वो आपकी लोअर एनर्जी है. इसको याद रखने का तरीका मैंने आपको बताया था कि CFT में हम क्या करते हैं, T2 को हायर एनर्जी करते हैं टेट्राहेड्रल में और E को हम लोअर एनर्जी करते हैं, तो उसके पैरेलल आप इसको आराम से याद रख सकते हैं, राइट? नाउ द ट्रांजिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन टेक प्लेस फ्रॉम 2E2 to 2T2, है ना? यानी इलेक्ट्रॉन का संक्रमण 2E से लेकर के किस में हो रहा है, 2T2 में हो रहा है.
और इसके करस्पॉन्डिंग इनके स्पेक्ट्रा में हमें एक पीक मिलती है, राइट. सो दिस इज द ऑर्बिटल डायग्राम ऑफ D1 टेट्राहेड्रल सिस्टम. ओके, नाउ कम टू द ऑर्बिटल डायग्राम ऑफ D9 टेट्राहेड्रल सिस्टम. ओके, अगेन द अवर प्रोसीजर इज सिमिलर. कैलकुलेट द स्पेक्ट्रोस्कोपिक ग्राउंड स्टेट फॉर दिस टर्म, यानी आप इसकी स्पेक्ट्रोस्कोपिक ग्राउंड स्टेट निकालिए सबसे पहले और फिर उसका डायग्राम बनाइएगा. ओके, तो हम बना रहे हैं सबसे पहले नेक्स्ट द D9 टेट्राहेड्रल सिस्टम. ओके, D9 टेट्राहेड्रल, यू नो दैट आउट ऑफ 5D ऑर्बिटल्स द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज लाइक दिस. सो अब आप इसकी स्पेक्ट्रोस्कोपिक ग्राउंड स्टेट को कैलकुलेट करिए. आप देखिएगा, देखिए एक इलेक्ट्रॉन के लिए +2, दूसरे के लिए भी +2, यानी +4 हो गया, देन +1 दैट इज 5 एंड 6. ओके, यानी 6 तो किसके लिए हो गया, प्लस के लिए. नाउ कम टू माइनस, 1, 2, 3 एंड 4, है ना. तो +6 में से -4 गया तो हमारे पास कितना आया, 2. एल की वैल्यू कितनी आई, 2. अगेन यू नो दैट इफ द वैल्यू ऑफ एल इज 0, 1, 2 एंड 3 देन करस्पॉन्डिंग टर्म्स आर एस, पी, टी एंड एफ. मीन्स फॉर द वैल्यू ऑफ एल 2 वी गॉट द टर्म डी. ओके, नाउ देर इज वन अनपेड इलेक्ट्रॉन. ओके, सो द मल्टीप्लिसिटी इज गिवन बाय द अनपेड इलेक्ट्रॉन +1. ओके, दैट इज 1 + 1, दैट इज 2D, राइट. तो अगेन द सेम पैरामीटर्स, इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एनर्जी, देन D³ ऑल्सो इन सेंटीमीटर इनवर्स, राइट. नाउ 2D टर्म हमने यहाँ लिख लिया बीच में, दिस इज द 2D टर्म, राइट. अब आप यहाँ देखिएगा कि इसका जो स्प्लिटिंग पैटर्न है वो D1 टेट्राहेड्रल का बिल्कुल रिवर्स होगा. कैसे, देखिएगा, अगर आप टेट्राहेड्रल में स्प्लिटिंग करते हैं तो आप क्या करते हैं, E को नीचे लिखते हैं और T2 को ऊपर रखते हैं. ओके, अगर जब D1 इलेक्ट्रॉन है तो वो कहाँ से कहाँ जा रहा है बताइए, E से T2 में जा रहा है, तो T2 को ज़्यादा हायर एनर्जी का बताया और E को कम एनर्जी का. ओके, बट वेन वी हैव 9 इलेक्ट्रॉन्स, लेकिन जब हमारे पास में 9 इलेक्ट्रॉन होते हैं, ध्यान से देखिएगा, तो आप क्या कहेंगे, सुनिए क्या कहेंगे, आप ये कहेंगे कि इट इज़ अ कम्प्लीटली फिल्ड कन्फिग्रेशन, ये पूरी भरा हुआ कन्फिग्रेशन है एक्सेप्ट इट इज़ लैकिंग 1 इलेक्ट्रॉन, इसमें एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, गॉट इट. और ये जो इलेक्ट्रॉन की कमी है इसे हम क्या कह सकते हैं, होल, छिद्र. क्या कहा हमने, छिद्र कहा. ओके, तो व्हाट हैपेंस कि जब भी इलेक्ट्रॉन देखेगा ई से जाएगा T2 में, कहाँ गया, ई से T2 में, तो क्या हुआ, ये खाली जगह पे इलेक्ट्रॉन आ गया नीचे से ऊपर, देखिएगा ये इलेक्ट्रॉन नीचे से ऊपर चला गया. ओके, तो क्या होगा, नीचे खाली जगह हो गई इस तरह से यहाँ पर, तो जो होल पहले T2 में था वो होल किस में चला गया, E में चला गया, राइट. सो इसमें जो डायग्राम होगा वो उसका रिवर्स होगा, यानी E ज्यादा एनर्जी का होगा और T2 कम एनर्जी का. मीन्स इन दिस वे एनर्जी ऑफ E इज मोर एज कंपेयर टू T2 एंड द मल्टीप्लिसिटी इज अगेन सिमिलर. आप देखिएगा E दोनों की मल्टीप्लिसिटी हो गई 2 एंड 2, गॉट इट. तो अगेन मैं क्या कहूंगी कि जो D9 टेट्राहेड्रल का जो डायग्राम है इट इज रिवर्स टू द डायग्राम ऑफ D1 टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस, राइट. नाउ कम टू द नेक्स्ट कॉन्फ़िगरेशन, दैट इज D6 टेट्राहेड्रल कॉन्फ़िगरेशन. व्हाट इज D6 टेट्राहेड्रल कॉन्फ़िगरेशन, D6 टेट्राहेड्रल जब आप लेंगे, अगेन आप उसी पे फोकस करिए कि वो किस तरह का कॉन्फ़िगरेशन है. तो आप क्या नोट करेंगे, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. ओके, तो 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6, देखिएगा आप ध्यान से, देख लिया. अब आप क्या नोट करेंगे, देखिए कि अगर मैं इस एक इलेक्ट्रॉन को हटा देती हूँ देन दीज ऑर्बिटल्स आर हाफ फिल्ड. ओके, है ना, अगर ये E है और ये आपकी T2 ऑर्बिटल है तो आप क्या कहेंगे, ये हाफ फिल्ड है क्योंकि नीचे 2 है ऊपर 3 इलेक्ट्रॉन है ना, सब में एक एक इलेक्ट्रॉन भरा है, राइट. एक्सेप्ट 1 इलेक्ट्रॉन इज प्रेजेंट इन एक्सेस, गॉट इट.
यानी ये हाफ फिल कॉन्फ़िगरेशन है, इसके पास एकमात्र एक इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, गॉट इट। अब क्या हुआ, ये जो एकमात्र इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ से कहाँ जाएगा बताइए, ई से टी टू में जाएगा, गॉट इट। यानी कहने का मतलब डी सिक्स टेट्राहेड्रल में टी टू की एनर्जी ज़्यादा होगी और ई की एनर्जी कम होगी, या ये कह दीजिए कि डी सिक्स का कन्फिग्रेशन या डी सिक्स का डायग्राम बिल्कुल वैसा ही होगा जैसा किसका होता है, डी वन का, राइट। बट द मल्टीप्लिसिटी इज डिफरेंट, व्हाई, लुक हियर, वी नो दैट द कन्फिग्रेशन इज डी सिक्स, दैट इज 1, 2, 3, 4, 5 and 6, ओके। सो कैलकुलेट द स्पेक्ट्रोस्कोपिक ग्राउंड स्टेट, 0, -1 and -2। तो स्पेक्ट्रोस्कोपिक ग्राउंड स्टेट इसकी क्या आएगी, देखिएगा 2 and 2 that is 4 and 1 5, कितने हो गया, 5 हो गया। ये तो प्लस के 5 हुए, अब इसमें से माइनस के 3 चले गए, तो कितना बचा प्लस का, 2, दैट इज द वैल्यू ऑफ एल इज 2। एंड इफ द वैल्यू ऑफ एल इज 2 देन द टर्म विल बी अगेन डी, राइट। बट नाउ सी द मल्टीप्लिसिटी, यू सी दैट हियर देर आर 4 नंबर ऑफ 4 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, है ना, 1, 2, 3 and 4। सिंस द नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इज 4, सो द मल्टीप्लिसिटी इज इक्वल्स 4 + 1 that is 5, ओके। और यही कारण है कि हमारी जो टर्म आई वो क्या आई, 5d, गॉट इट। तो सिर्फ मल्टीप्लिसिटी बदल जाती है और डायग्राम बिल्कुल d1 की तरह ही है, देख लीजिए आप, ये हो गया 5d टर्म, ये दो में स्प्लिट अप हो गया, और आप देखिएगा डायग्राम बिल्कुल d1 टेट्राहेड्रल के समान होगा, दैट इज d2 की एनर्जी ज़्यादा और e की एनर्जी कम, ओके। नाउ पुट हियर द मल्टीप्लिसिटी, दैट इज 5, अगेन द पैरामीटर्स आर सिमिलर, dq सेंटीमीटर इनवर्स में बढ़ता हुआ है, एंड हियर द एनर्जी ऑल्सो इन सेंटीमीटर इनवर्स इंक्रीजिंग, ओके। सो दिस इज द ऑर्गल डायग्राम ऑफ d6 टेट्राहेड्रल कन्फिग्रेशन। नाउ कम टू द d4 टेट्राहेड्रल कन्फिग्रेशन, यानी d4 चतुष्फलकीय के लिए ऑर्गल डायग्राम, ओके। अगेन आपको वही पॉइंट अपने दिमाग में रखना है, क्या बताइए मैंने, कि आपको कन्फिग्रेशन लिखना है और ये देखना है कि हाफ फिल से किस तरह से डिफरेंट है, ओके, हाफ फिल या फुल फिल से, ओके। तो आप यहाँ देखिएगा कि हम ये जब लिख रहे हैं तो ये हो गया ई, ये हो गया आपका t2, ओके। 4 इलेक्ट्रॉन फिलअप करने हैं, देखिए मैंने इस तरह से फिलअप कर लिए। अब आप क्या कहेंगे कि ये कन्फिग्रेशन हाफ फिल्ड के समान होता, क्या होता, हाफ फिल्ड के समान होता अगर इसमें एक इलेक्ट्रॉन और होता, राइट। या मैं ये कह दूँ कि हाफ फिल्ड कन्फिग्रेशन में एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, दैट इज होल, गॉट इट। तो अब क्या हुआ, ये होल कहाँ से कहाँ जाएगा, t2 से e में जाएगा, राइट, क्योंकि इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ जा रहा है, e से t2 में, राइट। तो कहने का मतलब e की एनर्जी ज़्यादा होगी और t2 की एनर्जी कम होगी, राइट। यानी इस तरह से आपका इसका डायग्राम बनेगा, ट्रांजिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन फ्रॉम t2 to e, गॉट इट। और आप यहाँ देख लीजिएगा कि इसकी टर्म निकाल लें, अपन टर्म देखेंगे तो क्या निकलेगी, d4 की देखिएगा, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, +2, +1, 0, -1 and -2, ओके। सो आप देखिए प्लस की 3 हो गई हमारे पास, माइनस का 1 हो गया, तो 3 में से 1 गया, तो अगेन l इज 2, सो द टर्म इज d, राइट। बट द नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आर 4, सो द मल्टीप्लिसिटी विल बी इक्वल्स व्हाट, 5, सो द टर्म इज 5d, ओके। सो द पुट हियर द वैल्यू 5 फॉर द मल्टीप्लिसिटी, ठीक है। तो ये डायग्राम आप क्या देखेंगे, ये डायग्राम बिल्कुल सिमिलर है उसके अकॉर्डिंग, यानी हम ये देखेंगे बिल्कुल होल के अकॉर्डिंग ये कर रहा है, यानी d9 टेट्राहेड्रल का बिल्कुल पैरेलल है, बट द मल्टीप्लिसिटी इज डिफरेंट, ओके। पैरामीटर्स आर अगेन सिमिलर, एनर्जी इंक्रीजिंग सेंटीमीटर इनवर्स वर्सेज dq ऑल्सो इंक्रीजिंग इन सेंटीमीटर इनवर्स, गॉट इट। नाउ अब हम इसकी पूरी समरी कर लेते हैं, सबकी अच्छे से एक बार समअप कर लीजिए कि हम ये किस तरह से डायग्राम को याद रखें, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको टेट्राहेड्रल की समरी करवा देती हूँ, क्योंकि ऑक्टाहेड्रल की समरी हम पुराने वीडियो में कर चुके हैं, तो पहले टेट्राहेड्रल की समरी करूँगी और फिर टेट्राहेड्रल ऑक्टाहेड्रल सबको कंपाइल करूँगी, ओके।
So this is the combined diagram for various tetrahedral configurations, that is combined orgel diagram for tetrahedral configuration. Okay, अभी देखिएगा आप यहाँ पे जीरो. ओके, हियर एनर्जी इंक्रीजिंग इन सेंटीमीटर इनवर्स, हियर डी क्यू इंक्रीजिंग इन सेंटीमीटर इनवर्स, हियर अगेन डी क्यू इंक्रीजिंग इन सेंटीमीटर इनवर्स, इस तरफ से. ओके, नाउ आप यहाँ देखेंगे कि जो टर्म आती है वो हमारी सब केसेस में डी आ रही है, हमने डी लिख दिया है. अब आप देखिएगा मैं किस तरह से बना रही हूँ, कैसे इसको याद रखना है ये, राइट. अब एक एक करके हम आगे बढ़ते हैं. देखिएगा क्या पढ़ते हैं आगे हम, इसमें ये देखेंगे कि किस तरह से इसमें हम इसको लर्न करें. तो आप ये देखिएगा कि हमने ये देखा कि जो ऑक्टा टेट्राहेड्रल है वो डी कन्फिग्रेशन है, उसमें आप देखते हैं कि टी टू ज़्यादा एनर्जी की होती है, ई कम एनर्जी की होती है. ये कौन सा केस है बताइएगा. दिस इज द केस ऑफ डी वन टेट्राहेड्रल, गॉट इट. डी नाइन में हम क्या देखते हैं, एक होल बन जाता है और होल कहाँ से कहाँ जा रहा है, ई से टी टू में जा रहा है ना, बनता है ना. देखिए आप क्या करा था हमने, टी टू को इस तरह से ऊपर रखा था और ई को कम एनर्जी की होती है. तो जब हम डी नाइन कन्फिग्रेशन लिखते हैं तो व्हाट हैपन्स, एक होल बन गया था छिद्र और वो छिद्र टी टू से ई में जाता है. तो याद रखिएगा डी नाइन का जो टेट्राहेड्रल का ऑर्गल डायग्राम है वो डी वन टेट्राहेड्रल का उल्टा होगा. यानी उल्टा कैसे देखिएगा, टी टू नीचे और ई ऊपर. बोलो यहाँ तक सही, ठीक है. और क्योंकि दोनों में ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन वन होता है तो दोनों ही केसेस में आप देखोगे D1 और D9 के केस में मल्टीप्लिसिटी हमेशा 2 होगी, यानी टर्म को हम 2 लिखेंगे. गॉट इट. नाउ कम टू D6 टेट्राहेड्रल. D6 टेट्राहेड्रल को अगर आप देखोगे तो क्या होता है, D6 टेट्राहेड्रल में हाफ फील्ड से एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा होता है, ये रहा. तो ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ जाएगा, ई से टी टू में जाएगा. क्लियर है, बोलो. ई से टी टू में, यानी इसका जो डायग्राम है वो बिल्कुल D1 की तरह होगा. क्लियर है, बोलो. केवल अंतर किसका होगा, मल्टीप्लिसिटी का होगा. क्यों, क्योंकि यहाँ पे चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है और इसी वजह से हम ये क्या कहेंगे कि अगर हमारा कन्फिग्रेशन D6 या D4 है तो जो टर्म आएगी वो आएगी 5D. बस इतना सा अंतर है. क्यों आएगी 5D, क्योंकि यहाँ पर फोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, गॉट. और अगर D1 और D9 है तो 2D आएगी, क्योंकि वन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है. क्लियर है. अब आप आ जाइए डी फोर टेट्राहेड्रल पर. डी फोर टेट्राहेड्रल बिल्कुल ही आप ही देखिएगा किसके पैरेलल है, डी नाइन के पैरेलल है. किस तरह से, वन टू थ्री फोर, यानी हम कहेंगे कि हाफ फील्ड में इसमें एक इलेक्ट्रॉन कम है, ठीक है. बोलो, तो इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन टी टू से किस में जाएगा, ई में जाएगा, है ना. टी टू से ई में जब इलेक्ट्रॉन गया तो आप देखिए T2 से E में गया, तो ये D4 टेट्राहेड्रल बिल्कुल D9 टेट्राहेड्रल की तरह होगा, है ना. और यहाँ पर मल्टीप्लिसिटी कितनी होगी, 5 होगी, क्योंकि देर आर 4 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन. सो दिस इज द कंबाइंड डायग्राम फॉर टेट्राहेड्रल कन्फिग्रेशंस, वेरियस टेट्राहेड्रल कन्फिग्रेशंस, राइट. अब बहुत ही आसान तरीके से हम सबको सम अप कर लेते हैं, ऑल द ऑर्गल डायग्राम्स इन टेट्राहेड्रल एंड ऑक्टाहेड्रल फील्ड ऑफ लिगेंड्स. बहुत आसान तरीके से हम बनाने जा रहे हैं. देखिएगा ये बना लिया मैंने, सिंपल सा, इस तरह से करिए, ये बनाइए इस तरह से. ओके, यहाँ पर आप लिख दीजिए एनर्जी इंक्रीजिंग इन सेंटीमीटर इनवर्स, एंड हियर डी क्यू इंक्रीजिंग इन सेंटीमीटर इनवर्स, इन बोथ द डायरेक्शंस, है ना, क्योंकि कंबाइन डायग्राम बना रहे हैं, है ना. है ना, ये आपको ये समझ तो आते ही ना कि भाई जीरो है यहाँ पर, इधर हम बढ़ा रहे हैं तो एक डायग्राम इस साइड में बना रहे हैं और इधर हम बढ़ा रहे हैं तो दूसरा डायग्राम यहाँ बना रहे हैं, राइट. अब आप स्प्लिटिंग कैसे करते हैं, हम D
डी टर्म होती है हमारी, है ना, ये हो गई डी टर्म, ओके। और स्प्लिटिंग पैटर्न क्या क्या हो सकता है, टी टू जी, एक मिनट, ई जी एंड टी टू जी, एक उल्टा कर लीजिए इसका, तो क्या हो गया, ई जी इधर आ गया और टी टू जी यहाँ आ गया। अब याद करते जाइए मेरे साथ साथ, देखिए याद करिएगा ध्यान से, अगर हम ऑक्टाहेड्रल, सुनते जाइए, डी वन लेते हैं, तो आपको पता है सी एफ टी के पैरेलल मैंने याद कराया था आपको कि सी एफ टी में ई जी ज़्यादा ऊर्जा की है, टी टू जी कम ऊर्जा की, तो ई जी ऊपर और टी टू जी नीचे, राइट। यहाँ पर हम कैपिटल लेटर यूज़ करते हैं और सी एफ टी में हम स्मॉल लेटर्स यूज़ करते थे, ओके। तो टर्म्स के लिए कैपिटल लेटर लिया है, तो ई जी इज़ ऑफ हायर एनर्जी एंड टी टू जी ऑफ लोअर एनर्जी। तो सबसे पहला डायग्राम ये किसका बनाया मैंने, ऑक्टाहेड्रल डी वन का, गॉट इट, ठीक है। अब मैंने क्या कहा था कि ऑक्टाहेड्रल डी नाइन का डायग्राम बिल्कुल डी वन का उल्टा होगा, होगा ना भाई, क्यों भाई बताइएगा, फिर से देखिएगा, डी नाइन अगर होता है तो हम क्या कहते हैं, एक होल है, एक छेद है, और वो छेद कहाँ से कहाँ जाएगा, ई जी से टी टू जी में जाएगा, ई जी से टी टू जी में, देखिए ना छेद ऊपर से नीचे जा रहा है, ओके। तो इसका डायग्राम डी नाइन ऑक्टाहेड्रल का बिल्कुल उल्टा होगा, किससे, डी वन ऑक्टाहेड्रल से, ये मैंने बना दिया डी नाइन ऑक्टाहेड्रल, याद आ गया। अब ऑक्टाहेड्रल डी सिक्स का डायग्राम बिल्कुल कैसा होगा, डी वन जैसा, क्यों, क्योंकि जब ऑक्टाहेड्रल का डी सिक्स हम देखते हैं तो हम क्या नोट करते हैं कि हाफ फील्ड से एक इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है और वो इलेक्ट्रॉन आराम से कहाँ जा रहा है, टी टू जी से ई जी में जा रहा है, तो ऑक्टाहेड्रल डी सिक्स का डायग्राम डी वन के जैसा होगा। इसी तरह से अगर आप ऑक्टाहेड्रल का डी फोर देखते हैं तो आप क्या बोलेंगे कि हाफ फील्ड से एक इलेक्ट्रॉन कम है, यानी डी फोर में जो इलेक्ट्रॉन है वो ई जी से किस में जा रहा है, टी टू में, यानी जो डायग्राम ऑक्टाहेड्रल डी नाइन का है वही ऑक्टाहेड्रल डी फोर का होगा। बोलो समझ में आ गया, हम सिंपल से शुरू करके धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं, जो ऑक्टाहेड्रल डी वन का है उसका उल्टा ऑक्टाहेड्रल डी नाइन का, जो ऑक्टाहेड्रल डी वन का है वैसा का वैसा ऑक्टाहेड्रल डी सिक्स का, जैसा ऑक्टाहेड्रल डी नाइन का है वैसा का वैसा ऑक्टाहेड्रल डी फोर का। अब आप आ जाओ टेट्राहेड्रल का, तो आपको पता है टेट्राहेड्रल का जो स्प्लिटिंग पैटर्न होता है वो बिल्कुल रिवर्स होता है टू दैट ऑफ द ऑक्टाहेड्रल, ओके। तो आप क्या नोट करेंगे, देखिएगा कि टेट्राहेड्रल में जब हम स्प्लिटिंग देखते हैं तो ई ऊपर जाता है और टी टू कहाँ रहता है, सॉरी टी टू ऊपर जाता है और ई नीचे रहता है, ओके। तो आप ये देखेंगे कि टी टू ऊपर इधर है, ई ये नीचे है, तो दिस इज द केस ऑफ टेट्राहेड्रल, टेट्राहेड्रल डी वन कंफिग्रेशन। देखिएगा टेट्राहेड्रल डी वन ऑक्टाहेड्रल डी वन का उल्टा है, गॉट इट, ये हो गया टेट्राहेड्रल डी वन, ठीक है। अब जो टेट्राहेड्रल डी वन है उसका उल्टा इधर आ जाइए, टेट्राहेड्रल डी नाइन, बताया था ना अभी, ठीक है। अब जो टेट्राहेड्रल डी वन का होगा वही टेट्राहेड्रल डी सिक्स का होगा, क्योंकि एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है एज कम्पेयर टू हाफ फील्ड, ओके। और जो टेट्राहेड्रल डी नाइन का है वही किसका होगा बताइएगा, वो होगा आपका टेट्राहेड्रल डी फोर का, क्यों होगा, क्योंकि हाफ फील्ड में एक इलेक्ट्रॉन कम है, गॉट इट। तो ये सारा एक कंबाइंड डायग्राम है, सारा एक पैटर्न है, बस याद रखने का पॉइंट देख लीजिए, क्या पॉइंट, नंबर वन पॉइंट, अगर ऑक्टाहेड्रल है तो जी लगाइए और अगर टेट्राहेड्रल है तो जी मत लगाइए, तब आप लिखिए केवल टी टू और ई, पहला पॉइंट। नंबर टू पॉइंट, अगर डी वन और डी नाइन कन्फिग्रेशन है किसी के भी, तो अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक होती है, तो उस केस में आप बहुलकता दो लिखेंगे, यानी टर्म को आप टू डी लिखेंगे और सारी टर्म के आगे टू लगा देंगे, जैसे टू टू यहाँ पर और यहाँ पर, गॉट इट। और अगर डी फोर और डी सिक्स कन्फिग्रेशन है तो अनपेयर इलेक्ट्रॉन चार होते हैं और ऐसे केसेस में बहुलकता यानी मल्टीप्लिसिटी पाँच होगी, तो आपकी टर्म 5d आएगी और ऐसे केसेस में आप 5d 5 5 5 यहाँ लगा दीजिए, राइट। सो दिस इज ऑल अबाउट ऑर्गल डायग्राम्स,
आप इसको सिर्फ कॉन्सेंट्रेट करिएगा, डी वन ऑक्टाहेड्रल से शुरू करिए। डी वन ऑक्टाहेड्रल को याद रखने का तरीका मैंने बताया ही था कि ई जी ज़्यादा एनर्जी की और टी टू जी कम एनर्जी की, और उसके पैरेलल आप सारे याद कर सकते हैं। ओके, सो थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।